दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए बोइंग 747, बी एयरबस 380, सी एंटोनोव एंड 225, डी कॉनकॉर्ड। सही जवाब है सी एंटोनोव एंड 225। फैक्ट, यह दुनिया का सबसे बड़ा कार्गो हवाई जहाज था। इसे यूक्रेन में बनाया गया था और इसका इस्तेमाल भारी सामान ले जाने के लिए किया जाता था। ऐसे ही डेली जनरल नॉलेज के लिए वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो जरूर करें।